सर आपकी कौन है? ये मेरी भी है मेरी वाइफ है जी। इनका ऑपरेशन कब कराया था कमर का? 10 साल पहले। 10 साल पहले। तो ऑपरेशन के बाद में क्या बेनिफिट मिला है? नहीं उधर तो कुछ भी नहीं है, बस पैरों में थोड़ा लास्ट में यानी 5 साल से पैरों में दर्द आ रहा है। पैरों में सुन हो रहे हैं, सुन हो रहे हैं। पैरों में सुन हो रहे सुन क्या नहीं, दर्द है, दर्द है मतलब दर्द दर्द है। ये दर्द क्यों नहीं है? ये कह रहे दर्द नहीं है। हाँ, दर्द है, दर्द है। दोनों पैरों में दर्द आ रहा है, ये कह रहे दर्द नहीं है क्योंकि दर्द है, दर्द है, दर्द ऐसा है। मुड़ता नहीं पैर पहले से भी नहीं। लाए मुझे जेल में हाँ, तुम नहीं है। हाँ। ये जेल है। ये पलट के दिखाओ, पलट पलट उल्टे होकर दिखाओ। ये कवर का ऑपरेशन करा के देखो, ये भी इलाज करा 10 साल हो गया। 10 साल पहले। ये कौन है? ठीक है, सर मैंने आपकी वीडियो देखी 6 महीने से रेगुलर देखी हूँ। उसका तो भरोसा करके शुक्रिया, आपको- उसका शुक्रिया करोगे, अदा करोगे। आपने इंजेक्शन ही लिए, ऑपरेशन नहीं कराया, वो ऑपरेशन कर देते। बोला होगा ऑपरेशन नहीं तुम्हारा? इंजेक्शन ही लगाए थे। इंजेक्शन ही लगाते। ऑपरेशन कराने के बाद भी पैसा खर्च करते हैं। तो इन्हें क्या फायदा मिला? क्योंकि बहुत पेनफुल हो रही है, बहुत ज्यादा।